अरे बाप रे, 3 महीने बाद जब इस कब्र से रोने की आवाज आती है, जिसे देखने के लिए सरकार से परमिशन लेना पड़ा और गांव वाले देखने के लिए चारों साइड से घेर लेता है। अब इंडियन आर्मी ने कब्र की सिल्ला की चट्टान को हटाने लगता है। ये कब्र काफी नीचा होने के कारण सीढ़ी लगाकर इंडियन आर्मी डर डर के अंदर जाने लगता है। तभी इस कब्र के अंदर कुछ ऐसा हो जाता है, उसे देख रूह कांप जाएगी। उसे देखने से पहले आपके पापा तुम्हारे हर एक सपना को पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। उस प्यारे पापा के लिए इस वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। जिसको ये कठोर शब्द सुनकर बुरा लगा, ओ इस वीडियो से दूर रहे साथ प्यारे पापा के लिए ये इमोजी जरूर सेंड कर देना। अब इस कब्र के अंदर गला हुआ लाश निकलता है।